वाटरमेलन की मदद से चमन को पागल बनाती हूँ। अरे ये चंपा क्या कर रही है यहाँ पे? देखो तो जरा दीवार के पीछे छुपकर। और ये हो गए पूरे 10 वाटरमेलन। चलो अब इन्हें ले जाके बाजार में बेची आती हूँ। आज तो पैसा ही पैसा होगा मेरे पास। ओए चंपा चली गई, यही सही मौका है, इसके सारे वाटरमेलन चुरा लेता हूँ। उसके आने से पहले सारे वाटरमेलन गायब कर देता अरे हूँ। चलो ये तो फंस गया। अभी इसी दरवाजे की मदद से कमरे में बंद कर दूंगी। फिर मजा आएगा। चोर चोर पकड़ो चोर। अबे अबे ओए चंपा छोड़ना, अबे मुझे पिटवाएगी क्या लोगों से? अबे छोड़ दे।